खुश आमदीद मोहब्बत की लाजवाल दास्तान ये एक ऐसी कहानी है जिसको सुनकर आपको अपना महबूब याद आ जाएगा और आपका दिल खून के आंसू रोने पर मजबूर हो जाएगा तमाम आशिक और मशुक दिल थाम कर यह वीडियो मुकम्मल सुने इस वीडियो से आपको इश्क और मोहब्बत निभाने का एहसास होगा ये दोस्त और शीरी की कहानी है बलूचिस्तान पर मंगोल हमले के दौरान पेश आई शिरी लाल खान रिंद की बेटी थी दोस्तन और शीरी की शादी की तकरीब मुनकिद हुई और हर कोई रक्स और खुशियाँ मनाने में मसरूफ था जब उन्होंने दूल्हा और दुल्हन को हजला ले जाना चाहा, तो मंगोलों ने नरमौक के इलाके पर अचानक हमला कर दिया और चूंकि रानडोहे ने हैरानी से कब्जा कर लिया था इसलिए उन्हें शिकस्त हुई और दोस्तन और शीरी की हजला मुंतकली नहीं हुई दूसरे बलोच नौजवानों की तरह दोस्तन भी मंगोलों के खिलाफ लड़ा और पकड़ा गया इलाके के बहुत से लोग मारे गए और उनकी अमलाक और मवेशियों को लूट लिया गया मंगोलों ने दोस्तान और दीगर कैदियों को अपने साथ ले लिया अपनी असीरी के दिनों में वो हमेशा अपने मंगेतर को प्यार से याद करती थी और अपने जेलरों के तशद और जिल्लत को सब्र इस्तामत के साथ बर्दाश्त करती थी एक दिन एक मंगोल फौजी कमांडर जेल का दौरा करने गया तो इसने लंबे कद और खूबसूरत दोस्तान को देखकर अफसरों को हुक्म दिया कि दोस्तन को अस्तबल का सरबरा मुक्र करें दोस्तन ने बेलगाम घोड़ों को पाला और उनको पालने और पालने में बहुत मेहनत की दोस्तान के जेल में रहने के दौरान लोगों ने शरीन के वालिद को बताया कि मंगोलों और तातारियों के हाथों गिरफ्तार होने वाले शख्स का जिंदा रहना नामुमकिन है शीरी के वालिद ने इससे बात की और कहा कि वो दोस्तान की वापसी से मायूस हो जाए और अगर कोई तजवीज़ आए तो शीरी इससे शादी पर राजी हो जाए शीरी जो दोस्तान की मोहब्बत में गिरफ्तार थी ने अपने वालिद से कहा कि वो हमेशा दोस्तन का इंतजार करेगी लेकिन इसके वालिद का इसरार था कि अब कई साल हो चुके हैं और मंगोलों ने दोस्तान को मारा होगा तहम शेरी को दोस्तें नाम के दूसरे नौजवान से शादी करने पर आमादा किया गया मंगोलों ने जश्न मनाया और घोड़ों की दौड़ का अहतमाम किया कमांडर ने मंगोल हुक्मरान से कहा कि चूंकि दोस्तें और उसका दोस्त हुनरमंद सवार हैं, इसलिए उन्हें इस मुकाबले में हिस्सा लेना चाहिए मंगोल हुक्मरान राजी हो गए और दोस्तें और उसके दोस्त ने मुकाबले में हिस्सा लिया रेस शुरू होने के बाद दोस्तें और उसका दोस्त दूसरे सवारों से आगे निकल गए दोस्तें ने अपने दोस्त को इशारा किया कि अब फरार होने का वक्त आ गया है दोनों ने अपने घोड़ों को तेज किया और घोड़ों ने हैरान कन रफ्तार से रेस कोर्स का रुख किया और दोनों असीरों को घर के रास्ते पर ले गए उस वक्त शीरी और दोस्ते नामी नौजवान के दरमियान शादी की तकरीब चल रही थी जब दोस्त नरमौक के इलाके में पहुंचे तो उन्हें वहां अपना कोई जानने वाला ना मिला कि वो शीरी के बारे में पूछ सके थोड़ी देर बाद इसने दूर से देखा कि एक लड़का भेड़ बकरियां चुराने में मसरूफ है लेकिन इसका चेहरा उदास था दोस्त ने लड़के से पूछा बेटा तुम उदास क्यों हो लड़के ने जवाब दिया वो मेरे भाई को तकरीबन दस साल से कैद में रखे हुए हैं मैंने और मेरे घर वालों ने उसकी कोई बात नहीं सुनी और सबसे बुरी बात यह है कि वो शीरी की मंगेतर को उसके शौहर के हवाले कर रहे हैं अब वहाँ शादी की तकरीब है शीरी के घर दोस्तिन ने ओ मेरे प्यारे भाई कहा और दोनों भाइयों की आंखों से खुशी के आंसू छलक पड़े दोस्तें ने भाई से कहा तुम चलो में शीरी के पास जाता हूँ दोस्तें शादी के मकाम पर गई और अपनी पगड़ी से अपना चेहरा ढांप लिया सिर्फ अपनी आंखें खुली छोड़कर उसने मौसीकारों से कहा मैं एक गुलकार हूँ अगर आप मुझे इस शादी के मौके पर गाने की इजाजत दें मौसीकारों ने इतफाक किया दोस्तिन ने पहले शीरी के लिए गाया था और मौसीकारों से कहा था कि मैं चंद गाने गाऊंगा साज बजाऊंगा मौसीकार बजाने लगे और दोस्तिन की आवाज सुनकर सब खामोश हो गए उसने अपने वालिद को बुलाया और कहा इस गुल को जो चाहे दे दो लाल खान आकर गुलुकार के पास बैठ गया और बोला गुलकार तुम किया चाहते हो दोस्तिन ने कहा मुझे तुम्हारी बेटी चाहिए शेरी सब हैरान रह गए दोस्तिन ने अपनी पगड़ी उतार दी और ने इसे पहचान लिया दूल्हा जिसे दोस्तिन भी कहा जाता था बोला हाँ तुम ठीक कहते हो शीरी तुम्हारी बीवी थी और वो तुम्हारी है बलोचों के साजों और गानों की आवाजें परिंदे बनकर सहराओं में उड़ गईं। हर तरफ कह कहे कह कहे और खुशियां बखर गईं और अपनी खूबसूरत दुल्हन को ले जाने के लिए कतार में खड़े ऊंटों के गिले में घंटी की आवाज आई शीरी ने सुर्ख कड़ाई वाला लिबास पहना हुआ था और हाथ से बने हुए इंडियन रेशम से अपना चेहरा ढांप कर दोस्तें के ऊंट पर सवार होने के लिए आम और खजूर के दरख्तों के नीचे परी की तरह चल रही थी इस दोपहर को सहराय मकरान में शीरी कबीले की झोंपड़ियों के करीब सिर्फ कहकहों की आवाजें सुनाई देती थी और ये वो वक्त था जब किसी ने गांव की तरफ बढ़ते हुए बागियों के घोड़ों के खुरों की आवाज सुनी जब जंग शुरू हुई तो गाँव के ज्यादातर नौजवान मंगोलों के हाथों मारे गए हुआ की औरतें छुरियां और लाठियां लेकर अपने बाल काट कर बलवाइयों की तरफ भागे और ये नारा लगाते हुए कि वो अपने मर्दों के खून को नहीं बख्शेंगे जबकि बच्चे छप छप कर नई गांव की तरफ भागे ताका मंगोलों के हमले से खबरदार कर सके मंगोल के बेरहम मर्द जो खरासान से आए थे और उन्होंने सब कुछ पांव तले रौंद डाला बुजदिलाना अंदाज में जवानों को कत्ल किया और उन लोगों को कैद कर लिया जिनमें अब लड़ने की ताकत नहीं थी दोस्त इन इन असीरों में से एक था लाल खान का बहादुर दामाद जिसने बरसों से इन दोनों नौजवानों के दरमियान प्यार और मोहब्बत के बारे में एक लफ्ज भी नहीं सुना था लेकिन दोस्त गैरतमंद लंबा और काबिल था और अपनी कम उम्री के बावजूद उसके पास चीजों का सर था और उसने लाल खान के घर बहुत से तहफ भेजे थे लहजा लाल खान ये जानते हुए कि दोस्तें को शीरी और लाल खान से मोहब्बत और इज्जत के सवा कुछ नहीं उम्मीद थी अपनी इकलौती बेटी इस बेबाप नौजवान को देने पर राजी हो गए इस बात से बेखबर के एक दिन मंगोलों ने बलूचिस्तान के लोगों के देहातों और खेतों पर हमला करके हर इस चीज को तोड़ डाला जो तोड़ा जा सकता था और जो कुछ लिया जा सकता था ले जाया जाता था वो लाल खान के जवान बेटे दोस्तन को अपने साथ ले गए और इसे कैद कर दिया इसे तशद और भूख के जरिए अजनबियों के लिए काम करने पर मजबूर किया इस दौरान बेचारे दोस्तिन को शीरी की काली आंखों की दूरी बर्दाश्त करने के अलावा अपनी दुल्हन के लिए हजार मील का सफर तय करने के साथ साथ लाल खान के बेटे और शीरी के भाई को भी अपने कंधों पर उठाकर इसे बचाना पड़ा मौत ये दोनों इतने करीबी और दोस्ताना थे कि मंगोल कमांडर समझते थे कि वो भाई है और वो एक दूसरे को नाराज करने के लिए अपने पैरों के तलवे को मारते और मारते भी थे इस दिन तक जब आखिरकार एक मंगोल जर्नैल ने दोस्त को तीर चिल्लाते और घोड़े पर सवार होते हुए देखा और दूसरों से कहा कि ये लड़का तमाम कैदियों से मुख्तलफ है और मंगोल जर्नैल की तरह चिस्त हो सकता है और उनका अपना भी बन सकता है चनानचे इस जनरल ने दोस्तन के तुर्कमान कब्रकी घोड़े पर जैन डालकर इसे सहरा में सरपट मारने पर मजबूर किया और फिर इसे सिखाया कि घोड़े की पीठ पर कमान कैसे चलाई जाती है और सवारी के दौरान ऊपर नीचे कोदना है मंगोल लोगों ने अपने जनरल को मुसलसल कहा कि कोई बलोच अपने लोगों से मुंह नहीं मोड़ेगा लेकिन जनरल का ख्याल था कि दोस्त नौकर एक रजामंद नौकर है और अपने ही लोगों के खिलाफ जंग कर सकता है आखिरकार एक दिन अपने दोस्तों की ताकत साबित करने के लिए इसने मंगोलों और उनके कैदियों के दरमियान एक मुकाबला करवाया ताका सबको दिखाया जाए कि यह नौजवान कितना मार सकता है लेकिन इस खूबसूरत शीरी को सुनो जो रस्टीन के जाने के बाद उदास और तल्ख हो गई और किसी को देखने या किसी की आवाज सुनने से इनकार कर दिया कबीले के लोगों का कहना था कि शीरी आखिरकार इस मोहब्बत से मर जाएगी तभी एक गर्म बुखार वाली रात थी कबीले के बुजुर्ग और सफ़ेद फाम लोग आखिरकार अपने हाथों में लालटेने लेकर वालिद शरीन की कब्र पर गए उन्होंने शरीन के वालिद से कहा कि उन्हें अपने दोस्तों और अपने बेटे के लिए मातम करना पड़ेगा और जब उन्होंने अपने मातमी लिबास उतारे इसने शरीन की किसी और नौजवान से शादी करने का इंतजाम किया ताकि वो गम से मर ना जाए लाल खान जो पिछले महीनों की जंग से दिल शिकस्ता और थका हुआ था कबीले के बुजुर्गों के फैसले को कबूल करके इन दोनों जवानों के साथ तजियत करने गया फिर वो अपनी बेटी के पास गया और बताया इसके पास कबीले के नौजवानों में से एक दूसरी बीवी को तलाश करने के लिए एक साल था शीरी जो इस गुंडागर्दी को बर्दाश्त नहीं कर सकती थी इसने अपने बालों को निकाल कर और अपने चेहरे पर राख रगड़ कर कई महीनों तक अपने शौहर और भाई के लिए मातम किया जबकि कबीले के बुजुर्ग इसे इसके बेटे को परपोज करने के लिए आए बुजुर्गों में से एक वो कैंप से भाग गई ये कहानी कई साल तक चलती रही यहां तक कि शीरी ने आखिरकार मातम और इंतजार से तंग आकर दोस्तें नामी एक और नौजवान को जो अपनी बीवी खो चुका था को इजाजत दे दी कि वो इसे प्रपोज करे और इसे शादी का तोहफा भेजे हालांकि इस शादी में किसी ने गाना गाना अनाचना महसूस नहीं किया था बांसरी अब बगल की आवाज नहीं थी और हर कोई चप्पल के कोनों में खामोश बैठा गम वो अंधों से लबरेज था और इस तल्ख तकरीब के जल्द खत्म होने का इंतजार कर रहा था और उनकी जिंदगी में वापस आने के लिए अब दोस्तें से सुनो जिसने अपने वतन से दूर उन चंद बरसों में मंगोलों के दिलों में घर कर लिया था और हर कोई इसकी घर सवारी और तीर अंदाजी को देखने के लिए जमा हो गया था और वो इसकी काबिलियत और हिम्मत के ख्वाहिशमंद थे लेकिन दोस्तें जो हर वक्त फरार होने के मौका के इंतजार में रहता था मंगोल जंगजू के दरमियान होने वाले जबरदस्त मुकाबले में अपने तमाम हरीफों के चेहरे साफ करके आखिरकार मंगोल जर्नेल के पास गया और इसे आसमान में तीर मारने को कहा ताका वो अपने घोड़े पर सवार होकर सहरा में भागे और हुआ में तीर पकड़ सके दोस्तें की चाल का बदला लेने के लिए मंगोल कमांडर ने अपनी कमान में एक बड़ा सुनहरी तीर डाला और इसे आसमान की तरफ मारा और दोस्तें ने अपने घोड़े को तेज किया और तीर के पीछे भागा जबकि दूसरे लोग खड़े होकर दोस्तें की अजीब हरकत को देखते रहे इस बात से बेखबर के दोस्तेन सरपट दौड़ते हुए शीरी के भाई को भूसे की तरह उठाकर दूर दराज सरहदों की तरफ ले जाता है जहां कोई उन तक नहीं पहुंच सकता इस दिन शादी की मीठी तकरीब में दो थके हुए सवार अपने चेहरे ढांपे और कंधे ढांपे गांव पहुंचे अपने घोड़ों से छलांग लगा दिए और बेसब्री मौसिकारों के पास गए उन्हें बजाने का कहा मौसिकारों ने, जिन्होंने इस बिल्यूज़ जोड़ी के लिए एक जज्बा पैदा किया था खुशी से अपने हारपस उठाए और खूबसूरत मौसीकी बिजाई तभी दोस्तें लंबा लंबा वही ढांपे हुए चेहरे के साथ गांव के बेचो बीच खड़ा हुआ और गाया और उसके गाने की आवाज शीरी के कानों तक पहुंची जो झोंपड़ी के कोने में सुर्ख कड़ाई वाली कमीज पहने बैठी थी मेहंदी से ढके हाथों में आंसू बहाते हुए शीरी जिसने दोस्तिन की आवाज को फौरन पहचान लिया खुशी से अपने वालिद को फोन किया और गुलुकार के पास जाने को कहा और उसे जो चाहो वो दे दो लाल खान भी अपनी बेटी की खुशी से खुश था वो फौरन दोस्तन के पास गया और उससे कहा कि मुझसे कुछ मांगो तुमसे मेरा वदा है कि तुम जो मांगोगे वो मिलेगा दोस्तें भी उठ खड़ी हुई उसने अपने चेहरे पर बांधा हुआ बलोची स्कार्फ हटाया और कहा मैं शीरे को लेने वापस आया हूँ लिहाजा लाल खान की खुशी और हैरत की आवाज़ ने कबीले के तमाम लोगों को दोस्तन और लाल खान के बेटे की तरफ मुतवजे किया और इस बार एक जबरदस्त पार्टी नाच गाना शुरू हुआ जो बलूचिस्तान के किसी इलाके में पहले कभी नहीं देखा गया था